السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واچ می کوڈ کے ایک اور ٹیوٹوریل میں خوش آمدید. آج کے اس ٹیوٹوریل میں ہم ایک بیسک چیٹ سیٹ اپ کرنے والے ہیں کلاؤڈ فائر اسٹور کو استعمال کر کے. میں ہوں کامران وجدانی اور ہم جو کل فائر اسٹور کی بیسک انٹرو ویڈیو جو ہم نے بنائی تھی اس میں اس کو کنٹینیو کریں گے اور ایک بالکل بیسک جو فائر یعنی کلاؤڈ فائر اسٹور کو استعمال کرتے ہوئے بیسک چیٹ ہے وہ بنائیں گے. تو کنٹینیو کرنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ نے اگر واچ می کوڈ کا فیس بک پیج لائک نہیں کیا تو پلیز لائک کیجیے, اور اگر آپ نے واچ می کوڈ کا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکون کو کلک کیجیے تاکہ جو اپڈیٹس ہیں آپ تک پہنچتی رہیں. اس کے علاوہ میں نے ایک ڈومین سیٹ اپ کیا ہے wmc.zuscdn.xyz/firechat/. آپ اس ایڈریس پر مجھے فالو کر سکتے ہیں کیونکہ یہ لائیو ہے اور ہم اس کو لائیو ہی یہاں پر سیٹ اپ کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو زوز ہوسٹ کا کلاؤڈ فائر اسٹور کا پروجیکٹ تھا جو کہ ہم نے کل بنایا تھا وہ میرے پاس میں نے کھولا ہوا ہے, اور اس کے بعد جو تھوڑا سا سیٹ اپ ہونے والا ہے وہ ہم انیشیل سیٹ اپ کو یہاں پر کنٹرول یعنی کہ سیٹ اپ کریں گے. اور ایکچولی میں چاہ رہا ہوں ایک سیکنڈ, تو سب سے پہلے میں نے اپنا جو ایف ٹی پی اکاؤنٹ ہے اس کو میں نے کنیکٹ کیا ہوا ہے نوٹ پیڈ پلس پلس سے, اور اس میں میرے پاس جو مین انڈیکس ڈاٹ پی ایچ پی فائل ہے وہ بنی ہوئی ہے. ہم یہاں پر نوٹ جے ایس کو استعمال نہیں کر رہے, اس کی ایک ریزن ہے وہ بعد میں آپ سے شیئر کروں گا, لیکن ہم فی الحال ویب بیسڈ جو سی ڈی این لنکس ہیں وہ استعمال کریں گے اس میں. تو اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں جی انڈیکس ڈاٹ پی ایچ پی میں. تو میں اسٹارٹ کرتا ہوں ایچ ٹی ایم ایل ہیڈ ٹائٹل, اور ٹائٹل میں ہم ایڈ کرتے ہیں لیٹس سے کال اٹ فائر چیٹ ٹائٹل, اور ہیڈ کو کلوز کریں گے. اس کے بعد باڈیز کو اسٹارٹ کریں گے, اور باڈی کے اینڈ میں ہم سب سے پہلے ایڈ کریں گے اسکرپٹ سورس, اور جو سورس ہے ہمارے پاس وہ بیسکلی جو ہمارے پاس سی ڈی این لنکس ہیں. اوپس, جو سی ڈی این لنکس ہیں وہ ریاکٹ جے ایس کے, وہ ہم یہاں پر کھول کر اس کو کرتے ہیں کاپی. ویسے آپ چاہیں تو ڈیولپمنٹ ورژن بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن آئی نو ہم ڈیولپمنٹ ہی کر رہے ہیں, لیکن ابھی کے لیے ہم اس کا جو پروڈکشن ورژن ہے وہ یوز کرتے ہیں. تو تھوڑا سا فونٹ کو چھوٹا کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہمیں یہاں پر بیبل پلگ ان چاہیے ہے, تو ہم کہیں گے بیبل جے ایس, اور اس میں ہم ایڈ کریں گے
सीरियन, और उसके बाद जो हमारे पास बैबल सीरियन का लिंक है वो भी हम इसमें ऐड कर लेते हैं। हमारे पास है बैबल मिन कॉपी, और इसको भी हम सेव कर लेते हैं, और यहाँ पर लिंक पेस्ट कर देते हैं। गुड। उसके बाद हम जाते हैं एक और स्क्रिप्ट, और इसमें डेफर का एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं ताकि हमारा जो कोड है वो स्टेप बाय स्टेप लोड हो। तो हम कहते हैं स्क्रिप्ट डेफर, और सोर्स है हमारे पास जेएस, और इसको कहते हैं जी फाइल चैट डॉट जेएस, और इसके बाद हम इसको सेव करते हैं। बाय द वे, मैं यहाँ पर क्वेश्चन मार्क और पीएचपी एको टाइम यूज़ करूँगा ताकि हमारे पास जो इसका कैशे है वो इस्तेमाल ना हो। तो मैं सबसे पहले एक और डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ, और इसमें एक फाइल क्रिएट करते हैं इंडेक्स, ताकि डायरेक्टरी डायरेक्ट एक्सेस ना हो, और एक और फाइल क्रिएट करते हैं फाइल डॉट डी एस, और उसके बाद इस फाइल चैट डॉट जे एस को यहाँ पर खोल लेते हैं। इसके बाद सिंपली हम ऐड करते हैं एक डिव, और इसको नाम देते हैं रूट, और डिव को क्लोज करते हैं। इसके अलावा हमें स्टाइल शीट चाहिए है, तो हम यहाँ पर स्टाइल शीट ऐड करेंगे, और rel इक्वल स्टाइल शीट, और href जो है वो होगा हमारे पास सी एस एस स्टाइल डॉट सी एस एस और एको टाइम। और उसके बाद हम इसका टैग क्लोज कर देंगे जी। तो वेरी क्विकली मैं इसमें एक और फोल्डर क्रिएट करता हूँ, इसको नाम देते हैं सी एस एस, और उस सी एस एस में इंडेक्स डॉट पी एच पी एज यूजुअल, और इसमें एक और फाइल क्रिएट करते हैं स्टाइल डॉट सी एस एस। ग्रेट। तो स्टाइल डॉट सी एस एस को भी हम यहाँ पर खोल लेते हैं जी, और उसको खोलने के बाद हम आ जाते हैं अपनी फायर चैट में, और बैबल क्लोज कर देते हैं जी। और एक और चीज़ मैं यहाँ पर बताता चलूँ कि अगर आपने बैबल प्लगइन को इंटीग्रेट करना है तो यहाँ पर आपको टाइप में टेक्स्ट स्लैश बैबल देना होगा, और उसके बाद सीडीएन लिंक्स भी क्लोज कर देते हैं। और अब रीलोड करते हैं तो हमारे पास फायर चैट कनेक्टेड है जी। हम कंट्रोल शिफ्ट आई करके इसमें कंसोल ओपन कर लेते हैं और इसे राइट डॉक कर लेते हैं। ग्रेट। तो इसके बाद हम फायर चैट में आकर और एक क्लास क्रिएट करते हैं, एंड लेट्स कॉल इट क्लास फायर चैट, और एक्सटेंड रिएक्ट डॉट कंपोनेंट, और इसके बाद करते हैं रेंडर, और उसमें हम रिटर्न करते हैं हमारे पास, फिलहाल हम इसको कहते हैं क्लास नेम फायर चैट, और इसके बाद डिव क्लोज करते हैं, और हम यहाँ पर करते हैं रिएक्ट डोम डॉट रेंडर, और उसमें हम फायर चैट को रेंडर करते हैं जो कि होगा डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आईडी एंड कॉल इट रूट और सेव। इसके बाद हम सिंपली इसको रीलोड करते हैं, और अब हमारे पास जो हमारा फाइल चैट है वो इसमें इंटीग्रेट हो चुका है, यानी कि रेंडर हो चुका है। अब हम यहाँ करते हैं फाइल चैट, और जो फाइल चैट है इसको हम अगर रीलोड करें एक दफ़ा फिर, और उसमें हम फायर चैट को देंगे बैकग्राउंड अभी के लिए, क्योंकि हम देखना चाहते हैं कि एक्चुअली हमारा जो डिव का ब्लॉक है वो कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है। उसके बाद हम कहेंगे टॉप 0, लेफ्ट 0, राइट 0, बॉटम एप्स
जीरो पिक्सल, और इसके बाद हम इसको देंगे पोजीशन फिक्स्ड। और एक्चुअली मेरा ख्याल है इसका जो कलर है इसको अभी के लिए थोड़ा सा डार्क कर देते हैं। अच्छा जी, अब ये जो हमारे पास राइट है इसको हम रिमूव कर देते हैं, क्योंकि हमने इसमें एक्चुअली जो विड्थ है वो ऐड करनी है, फॉर एग्जांपल 700 पिक्सल्स, और लेफ्ट को हम कर देंगे 50%। और इसके बाद हम करेंगे ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट एक्स, और वो करेंगे -50%, और ये हमारे पास ऑटोमेटिकली सेंटर हो जाएगा। अगर अब हम इसको रीसाइज करते हैं तो ये सेंटर में ही रहेगा, परफेक्ट। उसके बाद हम अभी के लिए इसको कॉपी कर लेते हैं, या मेरा ख्याल है इसमें हमें ऐड करना चाहिए बॉर्डर राइट और 1 pixel डीडीडी सॉलिड, और बॉर्डर लेफ्ट 1 pixel एचडीडीडी सॉलिड, परफेक्ट। इसका बैकग्राउंड रिमूव कर देते हैं, तो अब हमारे पास एक आउटलाइन मौजूद है यहाँ पर, तो इसको कर, या मेरा ख्याल है इसका कलर थोड़ा सा डार्क कर देना चाहिए वैसे, या सी सी इज़ गुड। तो यहाँ पर भी हम एस सी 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 ई, और उसके बाद हम इसको कॉपी कर लेते हैं, परफेक्ट। और हम करते हैं इसमें पेस्ट। अब एक और चीज़ यहाँ पर समझने वाली है कि हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर के बाद हम ऐड करते हैं सुपर प्रॉप्स दिस डॉट स्टेट इक्वल्स, और स्टेट में हम ऐड करते हैं यूजर नेम इक्वल्स नल, और उसके बाद हम करेंगे कंपोनेंट डिड माउंट, और यहाँ पर हम करेंगे यहाँ पर हम ऐड करते हैं इफ सेल्फ डॉट स्टेट, एक्चुअली सेल्फ जो है मैं यहाँ पर डिक्लेयर करने वाला हूँ, लेट्स कॉल इट लेट सेल्फ इक्वल दिस सेल्फ डॉट स्टेट डॉट यूजर नेम, और यूजर नेम में हम ऐड करते हैं इक्वल्स नल, तो हम एक्चुअली यहाँ पर रिटर्न करेंगे डेव क्लास नेम, और इसको कहते हैं फायर चैट साइन इन, और इसके बाद इसमें हम ऐड करते हैं इनपुट टाइप इक्वल्स टेक्स्ट, और वैल्यू को रहने देते हैं प्लेस होल्डर में, डालते हैं यूज़र नेम, और यूज़र नेम के बाद हम इसमें ऐड करेंगे क्लास नेम, और उसको कहते हैं अंडरस्कोर यूनेम, और अंडरस्कोर यूनेम के बाद हम ऐड करेंगे इसमें एक बटन, और बटन में हम ऐड करेंगे स्टार्ट चैट, और इसमें हम क्लास नेम देंगे लेट्स कॉल इट स्टार्ट, या मेरा ख्याल है चलें इसको अभी के लिए स्टार्ट कहते हैं। अब फायर चैट साइन इन को CSS में ऐड करते हैं, और उसके बाद हमारे पास है यू नेम, और उसके बाद हमारे पास है स्टार्ट, और हम स्टार्ट को हवर स्टेट ऐड करते हैं। अब अगर हम इसको करेंगे रिफ्रेश, सॉरी इसके अंदर हमें एक मैसेज भी देना चाहिए H2 क्लास नेम इक्वल्स टाइटल, और इसमें ऐड करते हैं चूज यूजर नेम, और सेव। अब हमें यहाँ पर बेसिकली बॉडी
और इसमें H1 H2 करना पड़ेगा, फॉन्ट साइज नॉर्मल, और इसमें करेंगे फॉन्ट मार्जिन 0 pixels, पैडिंग 0 pixels, और उसके बाद हम एक और चीज़ ऐड करेंगे, फॉन्ट वेट नॉर्मल। एक्चुअली फॉन्ट साइज जो है वो अभी के लिए 14 pixels कर देते हैं इसको। बॉडी में भी हम ऐड करते हैं पैडिंग 0 pixels, मार्जिन 0 pixels, फॉन्ट फैमिली एरियल, और जो फॉन्ट साइज है उसको 14 pixels कर देते हैं। इसके बाद हमें चाहिए है इसमें टाइटल, करेक्ट। अब करते हैं रीलोड, और उसके बाद हमें चाहिए है फायर चैट, और फायर चैट को सेलेक्ट करते हैं और बैकग्राउंड देते हैं F1 F1 F1, मार्जिन 0 ऑटो, और मार्जिन जो है वो 100 pixels करते हैं, विड्थ करते हैं 300 pixels, और पैडिंग ऐड करते हैं थोड़ी सी, बॉर्डर रेडियस 10 pixels, और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सॉरी टाइटल को सेलेक्ट करते हैं और ऐड करते हैं फॉन्ट साइज 16 pixels, फॉन्ट वेट बोल्ड, मार्जिन बॉटम 10 pixels, परफेक्ट। और इसको करते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद डॉट टाइटल, और एक्चुअली जो यूज़र नेम है इसको हम कहेंगे, सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं इनपुट, और इसको कहते हैं विड्थ 100%, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, पैडिंग 10 pixels, और बॉर्डर रेडियस है हमारे पास 10 pixels, मे बी 5, बॉर्डर हमारे पास 0 pixels है, और बॉक्स शेडो है 1 pixel 1 pixel, 2 pixel हैश 0 0 0, और इसका जो इसकी ओपेसिटी है इसको हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, परफेक्ट। उसके बाद हम कहते हैं मार्जिन बॉटम 10 pixels, और जो फॉन्ट साइज है उसको दे देते हैं 24 pixels, परफेक्ट। इसको करते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद ऐड करते हैं जी, उसके बाद हम बटन में भी अभी के लिए यही रेप्लिकेट करते हैं, और जो इसमें बैकग्राउंड है अभी के लिए हम उसको कहते हैं फॉर एग्जांपल ब्लू, और जो कलर है वो होगा हमारे पास वाइट, और ब्लू में माइनर सा इंडिगो ले आते हैं, परफेक्ट। इसको करते हैं कॉपी और स्टार्ट, और उसके बाद इसका जो हवर कलर है वो थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, तो हमारे पास जो यूज़र नेम है इनिशियली वो हमारे पास यहाँ पर सेटअप है। अब मैं इसमें कुछ सेटिंग कर देता हूँ, सॉरी इंस्पेक्ट, और इसमें फॉन्ट साइज कर देते हैं, और फॉन्ट वेट बोल्ड मेरा ख्याल है इसको 20 कर देते हैं, कॉपी, और उसके बाद पेस्ट, और इसमें कर देते हैं कर्सर पॉइंटर। अब अगर हम इसको रीलोड करते हैं तो हमारे पास हमारा इनिशियल जो फॉर्म है वो सेव हो चुका है, और इसके बाद हम इसमें परफेक्ट। अब हम आते हैं इंडेक्स सॉरी फायर चैट में, और इसमें ऐड करते हैं ऑन चेंज, और ऑन चेंज में हम ऐड करते हैं सेल्फ डॉट सेट स्टेट, एक हम टेम्प नेम इसको देते हैं टेम्प नेम, और
यहाँ पर हम ऐड करते हैं टेम्प नेम इक्वल्स ई डॉट टारगेट डॉट वैल्यू इक्वल्स नथिंग नल, अदरवाइज ई डॉट टारगेट डॉट वैल्यू। और हम यहाँ पर ऐड करते हैं ऑन क्लिक, और उसमें हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट स्टार्ट चैट, और सेल्फ डॉट सॉरी स्टार्ट चैट, और स्टार्ट चैट में चेक करेंगे लेट सेल्फ सॉरी इफ सेल्फ डॉट स्टेट डॉट अटेम्प्ट नेम इक्वल्स नल। तो हम करेंगे अभी, क्योंकि हम बहुत जो कॉम्प्लेक्स टोस्ट या नोटिफिकेशन सिस्टम हम नहीं डाल रहे, तो अभी के लिए हम सिंपली इसमें अलर्ट यूज़ करते हैं अलर्ट, और उसको कहते हैं एंटर योर फुल यूजर नेम और एल्स, इसको सेव करते हैं, और सेव करने के बाद रीलोड और इसको चेक करते हैं क्लिक एंटर योर यूज़र नेम, परफेक्ट। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लोडिंग फॉल्स, और यहाँ पर ऐड करेंगे जनाब सेल्फ डॉट स्टेट डॉट लोडिंग एंड डिव क्लास नेम इक्वल्स कवर। और इसमें हम ऐड करते हैं प्लीज़ वेट, और प्लीज़ वेट के बाद एक्चुअली हमें चाहिए है सेल्फ डॉट सेट स्टेट, और इसमें हम ऐड करेंगे लोडिंग ट्रू, और उसके कॉल बैक में हम ऐड करेंगे हमारा जो फायर स्टोर का सिस्टम है। तो अभी के लिए हम आ जाते हैं जी अपने फायर स्टोर में, जिस तरह से हमने कल इसको सेट किया था, तो हम जाते हैं प्रोजेक्ट सेटिंग्स में, और प्रोजेक्ट सेटिंग्स में जाने के बाद जो हमारे पास वॉच मी कोड का प्रोजेक्ट है, इसका जो कोड है वो हम यहाँ से कॉपी करते हैं, और उसके बाद हमारे पास है जी फायरबेस डॉट इनिशियलाइज ऐप, परफेक्ट। उसके बाद हमें जस्ट फायरबेस ऐप को इंपोर्ट नहीं करना, बल्कि हमें इसके साथ चाहिए है हमारा जो फायर स्टोर है, यानी अगर हम सर्च करते हैं यहाँ पर फायरबेस फायर स्टोर वेब, और उसमें जो हमारे पास यस इसमें कुछ हमारे पास होगा फॉर एग्जाम्पल, चलें मैं डायरेक्ट यहाँ पर ऐड कर देता हूँ फायरबेस डॉट फायर स्टोर, और फायर स्टोर को हम ऐड करते हैं, और फायरबेस को ऐड करने के बाद इसको करते हैं इनिशियलाइज रीलोड। तो इनिशलाइज करने के बाद हम इसको बेसिकली चेक करते हैं फायरबेस, तो हमारे पास यहाँ पर फायरबेस अवेलेबल है, परफेक्ट। और अगर हम करेंगे फायरबेस डॉट फायर स्टोर, तो हमारे पास फायर स्टोर भी यहाँ पर अवेलेबल है, परफेक्ट। अब हम आते हैं अपने डेटाबेस में, और डेटाबेस में आने के बाद क्लाउड फायर स्टोर, और रूल्स में आने के बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे चले अभी इसको ऐसे ही जाने देते हैं। वैसे अगर आप चाहें तो हम यहाँ पर कुछ रूल्स चेंज कर सकते हैं, हम एक अगर स्पेसिफिक कलेक्शन के बारे में बात करें, फॉर एग्जांपल हमारे पास है यूजर्स, और इसमें हम ऐड करते हैं यूआईडी, और उसके बाद हम एक और
रूल्स ऐड करते हैं और उसमें हम देते हैं चैट और उसको नाम देते हैं सीआईडी या मैसेज आईडी। उसके बाद करते हैं इसको सेव, और सेव करने के बाद वापस आते हैं डेरा में और यहाँ पर हम जो यूज़र्स है वो हम यहाँ से करते हैं रिमूव। लेट्स डिलीट द कलेक्शन, और यहाँ पर हम यूज़र्स को डिलीट कर देते हैं। और उसको डिलीट करने के बाद हमारे पास जो दूसरी चीज़ है वो है हमारे पास पहला ऑप्शन। हम आते हैं फायर चैट में और यहाँ पर करते हैं फायरबेस डॉट फायर स्टोर डॉट कलेक्शन, और उसमें हम ऐड करते हैं यूज़र्स, और यूज़र्स के बाद हम करते हैं वेयर, और उसमें हम ऐड करेंगे यूज़र नेम, और यूज़र नेम में हम चेक करेंगे इक्वल्स, फॉर एग्ज़ाम्पल इक्वल्स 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 हमारे पास है सेल्फ डॉट स्टेट डॉट टेम्प नेम, और टेम्प नेम के बाद हम करेंगे गेट, और उसके बाद जो हमारे पास कमांड है देन, और हम चेक करेंगे डॉग, और हम कहेंगे इफ़ डॉग डॉट एग्जिस्ट तो हम ऐड करेंगे अलर्ट दैट यूजर नेम इज ऑलरेडी टेकन, और उसके बाद हम एल्स करेंगे अलर्ट, और मेरा ख्याल है हमें डायरेक्टली सेव करना चाहिए फायरबेस डॉट फायर स्टोर, और उसके बाद हमें ऐड करना चाहिए फायर स्टोर डॉट कलेक्शन यूजर्स, और उसमें हम करेंगे डॉक वार सेव इक्वल्स, और हम करेंगे सेव डॉट सेट, और उसमें हम ऐड करेंगे यूज़र नेम, और यूज़र नेम में हम हमारे पास जो सेफ डॉट स्टेट डॉट टेम्प नेम, और टेम्प नेम के बाद चलें अभी के लिए इसको यहीं पर देखते हैं जी सेव, और सेव करने के बाद आते हैं वापस फायर चैट में, इसको करते हैं रीलोड, और रीलोड करने के बाद हम आते हैं यूज़र नेम में, और अभी हम यहाँ पर कुछ ऑथेंटिकेशन वगैरह नहीं चेक कर रहे कि आप कुछ भी इधर नाम लिखते हैं उसमें स्पेस हो, उसमें अल्फान्यूमेरिक करेक्टर्स हों या कुछ भी, तो ये इसको सेव करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ कामरान वजदानी, और उसमें करते हैं स्टार्ट चैट, और ये जो हमारे पास कवर है इसका हम CSS यहाँ पर लगा देते हैं, और इसमें ऐड करते हैं टॉप 0 pixel, लेफ्ट 0 pixel, राइट 0 pixel, बॉटम 0 pixel, Z-index 2, बैकग्राउंड हम वाइट कर देते हैं जी, पोजिशन एब्सोल्यूट, और जो हमारे पास फायर चैट साइन इन है इसको हम करते हैं पोजीशन रिलेटिव, परफेक्ट। और उसके बाद जो हमारे पास बैकग्राउंड है उसकी ट्रांसपेरेंसी करते हैं ज़्यादा, उसके बाद टेक्स्ट लाइन सेंटर, और सॉरी सेंटर, फॉन्ट साइज कर देते हैं 18 pixels, और पैरिंग टॉप 10 pixels, और मेरा ख्याल है इसका साइज बड़ा कर देना चाहिए, और बैकग्राउंड नहीं इसको करते हैं टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म अपर केस, और मे बी कीप इट लाइक दैट। इसको करते हैं जी कॉपी, और कॉपी करने के बाद हम जो हमारे पास CSS है हम इसमें जो फायरबेस साइन इन है इसको कहते हैं पोजीशन रिलेटिव, और जो हमारे पास कवर है उसकी हम CSS यहाँ पर ऐड कर देते हैं, परफेक्ट। और इसको ऐड करने के बाद हम वापस आते हैं अपने डेटाबेस में और चेक करते हैं कि हमारे पास जो डाटा है वो यहाँ पर ऐड हो गया होगा यूज़र्स, और उसमें हमारे पास यूज़र नेम कामरान मिजानी। लेकिन अब अगर मैं इसको रीलोड करता हूँ
और रीलोड करने के बाद दोबारा इसमें ऐड करता हूँ कामरान वजदानी स्टार्ट चैट, और आई गेस उसने दोबारा से ऐड कर दिया। और यहाँ पर एक चीज़ और देखते चलें कि हमारे पास जो ओप्स सॉरी दैट इज़ द खबर। और एक चीज़ और मसला है उसको हमने करना, इफ़ डॉक डॉट एम पी डी रिफ्रेश, दोबारा से चेक करते हैं जी कामरान वजदानी स्टार्ट चैट, और दोबारा से ऐड हो गया है जी हमारे पास। और हम इसमें आते हैं, अच्छा जी, तो हमें यहाँ पर कुछ इंडेक्स वगैरह भी क्रिएट करना चाहिए है, तो इसके बाद हम अभी के लिए इस कलेक्शन को दोबारा यहाँ से रिमूव कर देते हैं, डिलीट कलेक्शन यूज़र्स और डिलीट प्रेस करते हैं जी। और उसके बाद आते हैं दोबारा रिफ्रेश, और यहाँ पर एक चीज़ और ऐड करते चलें कि जब हमारे पास कोई एरर वगैरह आएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे देन, और उसमें ऐड करेंगे सेल्फ डॉट सेट स्टेट लोडिंग इक्वल्स फॉल्स, और जो हमारे पास यूज़र नेम है, यूज़र नेम उसमें हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट स्टेट डॉट टेम्प नेम, और जो हमारे पास यूज़र आईडी है वो हम करेंगे सेव डॉट आईडी। तो यहाँ पर एक आईडी क्रिएट कर लेते हैं नल, एक्चुअली ये यू आईडी है, यू आईडी, और हमारे पास यहाँ पर यू आईडी भी आ चुका है, परफेक्ट। उसके बाद हमें ऐड करना है लोकल स्टोरेज डॉट सेट आइटम, और वो है हमारे पास यू आई डी और वो है सेव डॉट आई डी, और उसके बाद दूसरा है हमारे पास सेल्फ डॉट स्टेट डॉट टेम्प नेम, और इसके बाद लोडिंग फॉल्स और सेव। उसके बाद करते हैं रीलोड। अब हम इसमें ऐड करते हैं यूज़र नेम, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कहता हूँ कामरान वजदानी स्टार्ट, और दैट यूज़र नेम इज़ ऑलरेडी टेकन, और इसकी रीज़न ये है कि हमारे पास जो यहाँ पर डाटा है वो अवेलेबल नहीं है। तो हम यहाँ पर कहते हैं लेट्स मूव इट टू हम यहाँ पर कहते हैं अलर्ट दैट यूजर नेम इज टेकन सेव और रीलोड, और दोबारा से ट्राई करते हैं जी कामरान वजदानी स्टार्ट चैट, और अब हमारे पास जो चैट है वो यहाँ पर उसमें हम स्विच तक पहुँच गए हैं। अब दोबारा से चेक करते हैं यूज़र्स यूज़र आईडी और उसके अंदर हमारे पास यूज़र नेम है। तो उसके बाद अगर हम आते हैं कौन सॉरी एप्लीकेशन में, और यहाँ पर जो लोकल स्टोरेज है उसमें हमारे पास अब यूज़र आईडी जो है वो कामरान मिजदानी सेव है, इसमें कुछ इशू है। हम आते हैं जी सेव डॉट आई डी, ओ सॉरी दैट इज़ योर नेम, माई बैड। तो अब एक बार फिर हम इस की को रिमूव करते हैं और रीलोड करते हैं एक बार फिर चेक करने के लिए, ताकि जो हमारा यूज़र नेम है वो दोबारा से
चेक हो सके कामरान वजदानी स्टार्ट चैट, तो वो हमें दे रहे दैट यूजर नेम इज़ टेकन, आप इसको दोबारा से यूज़ नहीं कर सकते। और इसके बाद हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट स्टेट लोडिंग फॉल्स, और इसमें हम अलर्ट को मूव कर देंगे। परफेक्ट, रीलोड वन मोर टाइम, और उसके बाद हम दोबारा से ट्राई करते हैं कामरान वल्तानी स्टार्ट चैट दैट यूजर नेम इज टेकन। और अभी के लिए मैं इस डॉक्यूमेंट को डिलीट कर देता हूँ और करते हैं स्टार्ट चैट, और उसके बाद हमारे पास जो चैट है उसमें हम स्विच तक पहुँच गए हैं, और हमारे पास दोबारा से यूज़र नेम यहाँ पर ऐड है। अब अगर हम लोकल स्टोरेज को चेक करें तो हमारे पास यूआईडी में यूज़र आईडी है और यूज़र नेम में कामरान मिजदानी है। लेकिन अभी एक इशू ये है कि अगर हम अभी भी रीलोड करते हैं तो हमारे पास जो यूज़र नेम है चूज़ यूज़र नेम में वो दोबारा आ रहा है। तो अभी हम जाते हैं यू आई डी में और वो हम ऐड करते हैं लोकल स्टोरेज डॉट गेट आइटम यू आई डी और नल, और इसके बाद हम ऐड करते हैं आई गेस वी शुड यूज़ दिस डॉट यू आई डी इक्वल्स गेट आइटम यू आई डी दिस डॉट यूजर नेम इक्वल्स गेट यूजर नेम। क्योंकि अगर हम चेक करें लोकल स्टोरेज डॉट गेट आइटम और लेट्स से एक अननोन की इस्तेमाल करते हैं तो हमारे पास नल है। तो अब हम सिंपली यहाँ पर ऐड कर सकते हैं यू आई डी और यूजर नेम। तो इस तरह से हमारे पास जो जो हमारे पास स्टोरेज है यू आई डी इज़ नॉट डिफाइंड, एक्चुअली हमें यूज़ करना है दिस डॉट यू आई डी और दिस डॉट यूजर नेम। रीलोड। अब चूंकि हमारे पास जो एप्लीकेशन की स्टोरेज है वो हमारे पास सेफ है, तो हम डायरेक्टली नेक्स्ट टाइम जब भी रिफ्रेश करेंगे यूज़र नेम ऐड करने के बाद तो हम लैंड करेंगे अपने चैट बॉक्स पे। तो उसके बाद हम आ जाते हैं, अब हमारा जो यूआई है फायर चैट का, तो इसमें हम आते हैं सबसे पहले डिव क्लास नेम और इसको कहते हैं सैंडबॉक्स, और जो सैंडबॉक्स है इसमें हम क्विकली जाते हैं आईसीओमोन ऐप, और या मेरा ख्याल है अभी इसको यूज़ नहीं करते, तो अभी इसमें ऐड करते हैं इनपुट टाइप इक्वल्स टेक्स्ट और प्लेस होल्डर है टाइप मैसेज, और उसके बाद हमारे पास जो क्लास नेम है वो है योर मैसेज, और इसके बाद हमारे पास है बटन, और बटन क्लोज करते हैं और इसमें ऐड करेंगे सेंड, और इसको क्लास नेम देंगे सेंड। इसके अलावा हमें चाहिए डिव क्लास नेम, और वो होगा हमारे पास बेसिकली हेड, और हेड में हमारे पास मौजूद है जी सबसे पहले एक इमेज, लेट्स से हम जाते हैं प्लेस इमेज डॉट कॉम में और वहाँ से हम कोई भी इमेज चूज़ करते हैं लेट्स से 100 की और पीपल, और हम करते हैं जनरेट, तो एक्चुअली हमारे पास कोई ना कोई इमेज यहाँ पर आएगा, तो हम यहाँ से कॉपी करते हैं और हम कहेंगे इमेज और मे बी डिफ क्लास नेम डीपी, और उसमें हम ऐड करेंगे इमेज सोर्स, और इसमें हम जो सोर्स है इसमें हम ऐड करते हैं प्लस सेल्फ डॉट यू आई डी, और यू आई डी के बाद हम इसको क्लोज कर देते हैं।
अब यहाँ पर एक चीज़ मैं बताता चलूँ कि जहाँ पर हम स्टार्ट चैट कर रहे हैं, अगर हम नया जो डॉग एंटर करेंगे तो ना सिर्फ ये कि लोकल स्टोरेज में, बल्कि हम करेंगे सेल्फ डॉट यू आई डी इक्वल्स सेव डॉट आई डी और सेल्फ डॉट यूज़र नेम इक्वल्स सेल्फ डॉट स्टेट डॉट टेम्प नेम, ताकि हमारे पास ये बाद में एरर ना आए। सुबह करते हैं जिसको सेव। और दूसरी चीज़ हमें चाहिए है देव क्लास नेम इक्वल्स यूज़र नेम, और इसमें हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट यूज़र नेम। और यूज़र नेम सेव करने के बाद हमारे पास जो हेड है वो कंप्लीट है। तो अब हम आते हैं फायर चैट में, जो हमारे पास यहाँ पर मौजूद है, और हम इसको कहते हैं डिस्प्ले फ्लेक्स। और फायर चैट में हमारे पास हेड है जी, और हेड के अंदर हमारे पास डीपी है, डीपी। और उसके बाद हमारे पास है जी डिव क्लास नेम यूज़र नेम, इसके अंदर है इमेज। और उसके बाद हमारे पास है यूज़र नेम, और इसके अलावा हमारे पास है जी सैंडबॉक्स। और सैंडबॉक्स में है हमारे पास योर मैसेज, और उसमें है सेंड, और सेंड में हवर। तो हम क्विकली स्टार्ट को यहाँ से करते हैं कॉपी, और यहाँ से हवर में से भी कॉपी करके सेंड के हवर में पेस्ट कर देते हैं। और जो हमारे पास यूज़र नेम का सीएसएस है वो हम डुप्लीकेट कर लेते हैं यहाँ पर। और इसको डुप्लीकेट करने की एक्चुअली रीज़न ये है कि हम हमारे पास कोई क्विक स्टार्ट मौजूद हो। हम करते हैं रीलोड, और उसके बाद हम आते हैं हमारे पास जो फायर चैट है डिस्प्ले फ्लेक्स, और इसमें है फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, और आई गेस मुझे इधर सेव करना चाहिए फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, परफेक्ट। और उसके बाद हम आ रहे हैं हेड में डीपी और इमेज, और इमेज को कर देते हैं हम विड्थ 100%, हाइट 100%, और बॉर्डर रेडियस 100%। और इसको करते हैं कॉपी और इमेज में लाकर पेस्ट कर देते हैं। और जो हमारे पास डीपी है इसको हम ऐड करते हैं 50 pixels, हाइट 50 pixels, और बॉर्डर रेडियस है 100%, परफेक्ट। इसको करते हैं, और बैकग्राउंड दे देते हैं इसको ई कॉपी। और इसके बाद हम ऐड करते हैं यहाँ। उसके बाद हमारे पास जो हेड है इसमें, इसको भी हम करेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, परफेक्ट। और जो पैडिंग है हमारे पास 10 pixels, 20 pixels। जो बॉर्डर बॉटम है वो होगा पिक्सल डी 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 सॉलिड। और एक्चुअली अगर हम इसको नहीं, ऐसे ही ठीक है। तो जो हमारे पास हेड है उसमें हम थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं। इसको करते हैं कॉपी, और हाइट कर देते हैं 50 pixels, और उसके बाद लाकर इसको हेड में पेस्ट कर देते हैं जी। और हेड में पेस्ट करने के बाद हमारे पास जो डीपी है और उसके बाद यूज़र नेम है, सॉरी, हेड में आकर हम एक और चीज़ ऐड करते हैं अलाइन आइटम सेंटर। इस तरह से हमारे पास जितने भी चाइल्ड आइटम्स होंगे वो सेंटर लाइन हो जाएंगे। और अब हम सेलेक्ट करते हैं यूज़र नेम, फॉन्ट साइज देते हैं फॉर 24 pixels, फॉन्ट वेट बोल्ड, और मार्जिन लेफ्ट को कर देते हैं 10 pixels। और आई गेस इसका यूज़र नेम का साइज होना चाहिए 20 pixels, परफेक्ट। अब इसको करते हैं कॉपी, और जो यूज़र नेम है इसमें करते हैं पेस्ट। आई गेस हमें जो हमारा डीपी है इसको थोड़ा सा छोटा करना चाहिए, या दैट इज़ गुड। तो डीपी जो है इसको करते हैं 40। उसके बाद जो हमारे पास सैंड बॉक्स है इसको ऐड करने से पहले
हमें एक और यहाँ पर div चाहिए है, div क्लास नेम messages और let's call it chat, और chat के बाद हम करते हैं dot fire chat dot chat, इसको भी हम सेव कर लेते हैं और एक बार रीलोड कर लेते हैं ताकि हमें अश्योर हो जाए कि हमारी जो सेटिंग है वो यहाँ पर सेव है। उसके बाद हम क्विकली सेलेक्ट करते हैं चैट को और इसको ऐड करते हैं फ्लेक्स 3, ताकि जो हमारे पास इसकी जो स्पेसिंग है, अगर हम इसको बैकग्राउंड दें तो हमें आइडिया होगा कि एक्चुअली जो फ्लेक्स 3 है या फ्लेक्स 2 है वो जितनी भी हेड और सैंडबॉक्स से जगह बचेगी वो ये एक्वायर कर लेगा। अब आते हैं सैंडबॉक्स में और इनपुट में, सॉरी सैंडबॉक्स में, और इसको कहते हैं डिस्प्ले फ्लेक्स, और फ्लेक्स डायरेक्शन है हमारे पास रो, और इसके बाद पैरिंग है हमारे पास 10 pixels, और हम इसको करते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद आ जाते हैं जी सैंडबॉक्स में। इसके बाद हमारे पास जो इनपुट है इसको हम सॉरी बटन को सेलेक्ट करते हैं और इसमें विड्थ की जगह ऐड करते हैं 100 pixels, और आई गेस बाकी ठीक है। और जो फॉन्ट साइज है उसको थोड़ा सा कम कर देते हैं और इसको करते हैं कॉपी दोबारा से, ताकि कोई भी चीज़ रिप्लेस होने से रह ना जाए। सेव, और अब हमारे पास जो इनपुट टाइप टेक्स्ट है इसको करते हैं फ्लेक्स 1, और इस तरह से हमारे पास ये प्रॉपर विड्थ जो है वो ये ले लेगा। और उसके बाद जो फॉन्ट साइज है वो करेंगे लाइक 20, मार्जिन बॉटम ख़त्म कर देते हैं और परफेक्ट। उसके बाद अगर हम चैट का जो बैकग्राउंड है ख़त्म करें तो हमारे पास जो सैंडबॉक्स है इसमें हमें चाहिए है फॉर एग्जांपल बैकग्राउंड ईई, और जो हमारे पास इनपुट है इसका जो बॉक्स शेडो है इसको हमें कर देना चाहिए ख़त्म, और बैकग्राउंड कर देना चाहिए आरजीबीए 000 ट्रांसपेरेंट। और अब अगर हम सैंडबॉक्स में आएँ और पैडिंग सॉरी जो बैकग्राउंड कलर है उसको हम थोड़ा सा तेज़ कर लेते हैं जी। उसके बाद हम करते हैं जी मार्जिन 10 pixels, इस तरह से थोड़ा सा फ्लोटिंग इफेक्ट देगा। और पैडिंग जो है वो हम या इसकी हाइट हार्ड कोड कर देते हैं, लेट्स से 50, और पैडिंग को ख़त्म कर देते हैं जी, और 50 ठीक है जी। और हम करते हैं अलाइन आइटम सेंटर और जस्टिफाई कंटेंट सेंट, जस्टिफाई कंटेंट बढ़ने देते हैं। उसके बाद हमारे पास जो इसका बॉर्डर रेडियस है जी 10 pixels कर देते हैं, परफेक्ट। और इसका जो कलर है उसको हम थोड़ा सा लाइट कर देते हैं, और इसमें ऐड करते हैं बॉर्डर 1 pixel CCC सॉलिड, इस तरह से हमारे पास इसका खूबसूरत सा बॉर्डर आ जाएगा। बॉक्स शेडो 1 pixel 1 pixel 1 pixel, और इसका जो कलर है वो हम चेंज कर देते हैं जी, परफेक्ट। और बॉर्डर रेडियस आई गेस 3 ठीक रहेगा, 3। उसके बाद इसको करते हैं जी कॉपी, और कॉपी करने के बाद हमारे पास जो सैंडबॉक्स है एक दफ़ा फिर इसको रिप्लेस कर देते हैं। हमारे पास जो बटन है इसको हम करते हैं पैडिंग विड्थ और फॉन्ट साइज अलाइन सेल्फ सेंटर, या इसको करते हैं मार्जिन 10 pixels और 5 pixels, परफेक्ट। और हम सेंड में लाकर इसको पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर हमें एक चीज़ और भी चाहिए है, वो है अगर जो सेंड की डिसेबल्ड स्टेट है वो किस तरह से काम करेगी। तो उसके लिए हम जाते हैं और यहाँ पर ऐड करते हैं मैसेज नल, और जो हमारे पास बटन है इसमें हम ऐड करते हैं डिसेबल्ड
एट्रीब्यूट और हम कहते हैं सेल्फ डॉट स्टेट डॉट मैसेज इक्वल्स नल। इस तरह से अगर मैसेज नल होगा तो डिसेबल ट्रू होगा, अदरवाइज फॉल्स होगा। तो अभी हम करते हैं रीलोड। उप्स, आई गेस मैं यहाँ एक चीज़ मिस कर गया हूँ, और वो है जो हमारे पास चैट है उसको हमने करना है फ्लैक्स टू। रीलोड, परफेक्ट। अब हमारे पास जो इनपुट है इसका भी मैं बॉक्स शेडो हमने नहीं उड़ाया, और उसके बाद मार्जिन बॉटम ख़त्म, और फॉन्ट साइज को 18, बैकग्राउंड और जीबीए हमने सेव नहीं किया था, और परफेक्ट। दोबारा से इसको करते हैं और यहाँ पर ऐड कर देते हैं इसको फ्लैक्स वन, और इसको करते हैं जी कॉपी, और योर मैसेज हियर वी गो, सेव। और उसके बाद अब हम जो हमारा सेंड बटन है ये क्योंकि डिसेबल्ड है, क्योंकि हमारे पास जो मैसेज की वैल्यू है वो हमारे पास कुछ नहीं है, तो हमारे पास जो डिसेबल्ड स्टेट है उसमें हम ऐड करेंगे कुछ CSS, और उसके बाद जो इसका बॉक्स शैडो है वो भी हम बिल्कुल इसमें से ख़त्म कर देंगे, और उसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं टेक्स्ट शैडो 1 pixel FFF, और अब इसको इसके बाद हम करते हैं जी कर्सर ऑटो, ताकि जब इसका कर्सर हम लेकर जाएं तो इसको कुछ जो कर्सर चेंज है पॉइंटर वगैरह वो काम ना करे। और इसके बाद हम यहीं पर डिसेबल्ड होवर भी दे देते हैं, ताकि अगर डिसेबल में हम होवर करें तो ये जो हाईलाइट आ रहा है ये भी ना आए। तो हम एक बार फिर करते हैं रीलोड, और रीलोड करने के बाद अब हमारे पास सेंड बिल्कुल एम्प्टी है। उसके बाद अब हम आते हैं फायर चैट में, और इसमें जो ऑन चेंज इवेंट है, ऑन चेंज, इसमें हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट सेट स्टेट, और उसमें हम ऐड करेंगे मैसेज ई डॉट टारगेट डॉट वैल्यू इक्वल्स नल, सॉरी एम्प्टी तो नल है, अदरवाइज ई डॉट टारगेट डॉट वैल्यू। और यहाँ पर हमें इसको रेफरेंस भी देना होगा, ref equals self dot message equals ref, ताकि हम बाद में इसके ऊपर कुछ values perform कर सकें, और जो हमारे पास value है करेंगे value, और वो होगा self dot state dot value equals null, और self dot state डॉट मैसेज, ओप्स मैसेज, और रीलोड। अब अगर हम इसमें टाइप करना शुरू करते हैं तो जैसे हम कुछ टाइप करेंगे तो हमारा जो सेंड बटन है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, अगर हम इसमें सब कुछ डिलीट करेंगे तो हमारा जो सेंड का बटन है वो डिसेबल हो जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड करते हैं ऑन क्लिक, और उसमें हम करेंगे सेल्फ डॉट सेंड चैट, और जो हमारे पास सेंड चैट है उसमें हम आएंगे सेंड चैट, और इसमें करते हैं वॉर सेल्फ इक्वल दिस, और हमने ऑलरेडी यहाँ पर जो रूल्स हैं उसमें हमने ऐड किया है मैच स्लैश चैट। तो अब हम जाते हैं और चेक करते हैं इफ़ सेल्फ डॉट स्टेट डॉट मैसेज इक्वल्स नल, तो हम यहाँ पर फोकस करेंगे सेल्फ डॉट मैसेज डॉट फोकस, और एल्स करेंगे हम वॉर मैसेज इक्वल सेल्फ डॉट स्टेट डॉट मैसेज, और उसके बाद हम करेंगे सेल्फ डॉट सेट स्टेट, और उसमें यहाँ पर अभी हम इसको रोकते हैं, और यहाँ हम ऐड करते हैं लिस्ट
जो कि हमारे पास चैट लिस्ट है। और एक और यहाँ पर क्रिएट करते हैं क्लास नेम, सॉरी चैट, लेट्स से कॉल इट बबल, एक्सटेंड्स रिएक्ट डॉट कंपोनेंट, और उसमें हम ऐड करेंगे रेंडर रिटर्न। और रिटर्न करने के बाद हम इसमें रिटर्न करेंगे डेव क्लास नेम इक्वल्स बबल, और जो इसका बबल है जी उसमें हमारे पास होगा मैसेज, जो कि हमारे पास होगा वॉर सेल्फ इक्वल दिस, और वो होगा जी कॉन्स्ट, और उसको हम कहते हैं जी मैसेज। और जो मैसेज है वो होगा सेल्फ डॉट प्रॉप्स, और यहाँ पर मैसेज ऐड कर देंगे अभी के लिए। और अभी हम जाते हैं वापस, और अभी जस्ट चेक करने के लिए हम यहाँ पर एक लिस्ट क्रिएट करते हैं, और उसमें ऐड करते हैं फॉर लेट एन इक्वल ज़ीरो एन इज़ लेस देन लेट्स से 10 एन प्लस प्लस, और उसमें हम ऐड करते हैं लिस्ट डॉट पुश, और वो हम पुश करेंगे बबल, और मैसेज इसमें ऐड होगा वो होगा चैट मैसेज प्लस एन, और इसमें जो की है वो हम ऐड करेंगे चैट प्लस एन, और इस लिस्ट को हम रेंडर करवाते हैं चैट में। इस तरह से जो हमारे पास मैसेज है वो चैट की यूआई वो हम यहाँ पर कंप्लीट करेंगे जी। और अब हम ऐड करते हैं बबल स्टाइल्स में, तो हम कहते हैं डॉट बबल, और जो बबल बिफोर है वो हम करेंगे कंटेंट, और इसमें कहते हैं ओवरफ्लो एक्स हिडन और ओवरफ्लो वाई ऑटो, परफेक्ट। उसके बाद करते हैं इसको सेव, और सेव करने के बाद हम इसमें आकर रीलोड करते हैं जी। हमारे पास कुछ चैट बबल्स हैं वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएंगे जी। तो अब हम आते हैं बबल को सेलेक्ट करते हैं, और उसमें हम ऐड करते हैं बैकग्राउंड हैश डी डी डी, और इसमें आई गेस हमें इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। और इसमें हम करते हैं डिव, और इसको नाम देते हैं डिव क्लास नेम इक्वल्स टेक्स्ट, नहीं इसको हमें करना चाहिए सॉरी बबल, और ये होगा जी बबल कंटेंट, और इसमें है हमारे पास div क्लास नेम टेक्स्ट। इस तरह से हम जो बबल है इसमें हम अपनी पैडिंग वगैरह और इसमें अलाइन लेफ्ट राइट हम ऐड करेंगे, और उसमें हमारे पास कंटेंट होगा जिसमें टेक्स्ट होगा, टाइम स्टैम्प और भी चीज़ें जो हम ऐड करना चाहेंगे। तो हम करते हैं बबल और बबल कंटेंट, और उसके बाद है हमारे पास बबल डॉट टेक्स्ट, ठीक है जी। और जो हमारे पास बबल कंटेंट है उसमें हम बिफोर में कंटेंट ऐड कर देते हैं जी। अब इसको एक बार फिर करते हैं रीलोड, और अब अगर हम जाएं बबल में, और फॉर एग्ज़ाम्पल बबल में हम करते हैं पैरिंग 10 पिक्सल्स, और इस तरह से जो ऑटोमेटिकली इसको एक मार्जिन मिलना शुरू हो जाएगा। जो बबल कंटेंट है इसमें हम करते हैं बैकग्राउंड डी डी डी, और हम करते हैं डिस्प्ले टेबल, और हम करते हैं पैरिंग 10 पिक्सल्स, फॉन्ट साइज 16 पिक्सल्स, और फॉन्ट फैमिली सीगो यूआई एरियल, और फॉन्ट वेट लेट्स से
अच्छा चलें, इसको जो डिफ़ॉल्ट वेट है वही रहने देते हैं। और उसके बाद करते हैं हम बॉर्डर रेडियस, और वो है 10 पिक्सल्स। एक्चुअली हम इसको 30 ही कर देते हैं, या एक्चुअली 50 पिक्सल्स। और जो पैडिंग है इसकी, हम पैडिंग थोड़ी सी बढ़ा देते हैं 15 पिक्सल्स। और उसके बाद नहीं, आई गेस 15 इज़ गुड, परफेक्ट। उसके बाद हम कहते हैं यूज़र सेलेक्ट नन, और मे बी कीप इट दिस वे। उसके बाद हम इसको करते हैं कॉपी, और जो हमारे पास कंटेंट है उसमें हम करते हैं पेस्ट। और जो हमारे पास कंटेंट का बिफोर है, इसमें हम ऐड करते हैं पोजीशन एब्सोल्यूट, विड्थ करते हैं इसमें 20 पिक्सल्स, हाइट करते हैं 20 पिक्सल्स, बैकग्राउंड हम वही करते हैं जो हमारे पास इसका बैकग्राउंड है, और लेफ्ट करते हैं 10 पिक्सल्स, और बॉटम 10 पिक्सल्स। और एक्चुअली जो हमारे पास बबल कंटेंट है इसको करते हैं पोजीशन रिलेटिव। और जो हमारे पास बिफोर है इसमें हम इसको एक्चुअली उससे थोड़ा सा नीचे लाना चाह रहे हैं, और लेफ्ट में भी थोड़ा सा नीचे, या यहाँ पर। और अब हम ऐड करते हैं बॉर्डर रेडियस 10, आई गेस 50 इज़ गुड। और उसके बाद इसकी जो, या दैट इज़ गुड। इसको करते हैं जेड इंडेक्स 1, इसको करते हैं हम कॉपी, और कॉपी करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे। और बिल्कुल इसी तरह से हमें एक्चुअली ऐड करना है इसमें आफ्टर, और जो आफ्टर है वो बेसिकली हम जो हमारा सर्कल है हम उस सर्कल के ऊपर प्लेस करेंगे, और इस तरह से हमारे पास इसका बबल का जो एरो है वो जनरेट हो जाएगा। हम करते हैं रिलेटिव पोजीशन, रिलेटिव को सेव करते हैं, और एक बार फिर करते हैं रीलोड। और जो हमारे पास बबल है वो है हमारे पास पैरिंग 10 पिक्सल्स, और जो चैट है इसको हम करते हैं जी पैरिंग 20 पिक्सल्स, 30 पिक्सल्स इज़ गुड। यहाँ पर सेव कर लेते हैं ताकि बाद में हम भूल ना जाएं, और 30 पिक्सल्स। और अब जो हमारे पास आफ्टर है इसको हमने करना है वाइट, लेकिन अब हम इसको वाइट करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे रख के, और लेफ्ट को कर देते हैं तकरीबन यहाँ पे, या 18 इज़ गुड। उसके बाद हम हमारे पास जो बिफोर है इसकी भी प्लेसमेंट हमें थोड़ी सी चेंज करनी पड़ेगी, लाइक बॉटम से, हमें करना पड़ेगा, या हमारे पास जो आफ्टर है हम इसको बॉटम से थोड़ा सा ऊंचा कर देते हैं, परफेक्ट। और लेफ्ट से हम थोड़ा सा इसको बाहर निकालते हैं ताकि हमारे पास जो इसका सर्कल है वो उसकी प्लेसमेंट ठीक हो जाए। या आई गेस इसकी प्लेसमेंट अभी ठीक है। अब हम आफ्टर का जो CSS है इसको कॉपी करते हैं, इसको डाल देते हैं जी आफ्टर में, और जो बिफोर का है उसको हम डाल देते हैं बिफोर में, परफेक्ट। तो अब हमारे पास जो बेसिक सा चैट बबल है आप इसको बाद में खुद से फिक्स कर सकते हैं जो इसका एरो वगैरह है, लेकिन अभी के लिए हम इसको ऐसे ही जाने देते हैं। उसके बाद हमें चाहिए है रफली, आई गेस अभी के लिए ठीक है। तो अब हम जाते हैं फायर चैट में, और जो हमारे पास सेंड चैट का जो मेथड है उसमें हम इसको ऐड करेंगे।
तो अब हम कहते हैं एन एन इज सेल्फ डॉट स्टेट डॉट लिस्ट डॉट लेंथ और एन प्लस प्लस, और उसके बाद हम करेंगे लिस्ट डॉट पुश बबल, और जो चैट मैसेज है वो है हमारे पास बेसिकली, वो हम ऐड करेंगे इसमें बाद में, अभी के लिए हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं जी। और अब आते हैं underscore equals self dot state dot list, और हम करते हैं underscore underscore dot push, और push में बेसिकली हम ऐड करेंगे एक ऑब्जेक्ट, और उसमें होगा टेक्स्ट, और टेक्स्ट होगा बेसिकली मैसेज, और उसके बाद हम करेंगे सेल्फ डॉट सेट स्टेट लिस्ट इक्वल अंडरस्कोर और मैसेज इक्वल्स नल। इस तरह से हम अपना जो चैट है इनिशियली वो हम सेटअप करेंगे, इसको करते हैं रीलोड, और रीलोड करने के बाद अब अगर मैं कहता हूँ टेस्ट और सेंड, तो हमारे पास एक मैसेज आ जाएगा। तो मैं इसमें क्विकली ऐड करता जाता हूँ, और एक चीज़ और यहाँ पर मिस हो रही है कि हमें चाहिए कि जब हम इसमें टाइप करते हुए कीबोर्ड पर एंटर प्रेस करें तो भी ये यहाँ पर ऐड करता जाए। तो मैं यहाँ पर कहता हूँ ऑन की अप, और इसमें कहते हैं जी वार के यानी कि की कोड, लेट से की से केसी, और इसमें कहते हैं ई डॉट विच और ई डॉट की कोड, क्योंकि नॉर्मली मैक वगैरह पर ई विच काम करता है और बाकी जो सिस्टम्स हैं उस पर ई कोड की कोड। तो अब हम कहते हैं इफ़ के सी इक्वल्स 13, क्योंकि जो 13 कोड है वो एंटर का है, तो हम कहेंगे सेल्फ डॉट सेंड चैट। और दूसरा हम स्टाइल्स में जो बबल है उसमें हम हमेशा की तरह भूल गए हैं इसकी पैडिंग को सेव करना, पैडिंग 10 pixels और मे बी 8 pixels 0 pixels। परफेक्ट, तो इसको सेव कर देते हैं यहाँ पर पैडिंग सेव। और अब अगर हम इसको करते हैं रीलोड, तो मैं करता हूँ टेस्ट एंटर, हमारे पास चैट मैसेज जा रहा है हेलो हियर टेस्ट 2 टेस्ट 7। तेज़ी से मैसेज अगर हम ऐड करते जाएं तो अब हमारे पास जो चैट है वो स्पीड से ऐड होता जा रहा है। यहाँ तक तो हमारे पास जो सेटिंग है वो है ठीक। अब हम इसको कनेक्ट करते हैं इस जो हमारे पास एक्चुअली जो टेक्स्ट मैसेज है, आते हैं हम टेक्स्ट मैसेज यहाँ पर, तो जो हमारे पास मैसेज है वो होगा सेल्फ डॉट स्टेट डॉट लिस्ट एन डॉट मैसेज सॉरी टेक्स्ट, क्योंकि हम यहाँ पर टेक्स्ट सेव कर रहे हैं। तो उसके बाद करते हैं रीलोड, और उसके बाद करते हैं हेलो हियर यू गो टेस्टिंग ऑन द 3 क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। परफेक्ट, तो अब हमारे पास जो मैसेजेस हैं वो यहाँ पर स्टोर हो रहे हैं। अब हम इन मैसेजेस को जो हमारे पास डेटाबेस है उसमें हम पुश करते हैं। तो अब हम क्रिएट करते हैं जी चैट मैसेज इक्वल्स, और इसमें हम ऐड करेंगे या मे बी इसको ऐसे रहने दें। उसके बाद हम करते हैं जी ग्लोबल सॉरी फायरबेस डॉट फायर स्टोर डॉट कलेक्शन चैट डॉट डॉक, और उसमें हम करते हैं सेव, और उसके करते हैं सेव डॉट सेट, और उसमें करते हैं सेव डॉट आईडी, जो कि हमारे पास चैट का आईडी होगा जो एक्चुअली फायर स्टोर हमें ऑटो जनरेट करके देता है। और उसके बाद हम करेंगे टेक्स्ट, और टेक्स्ट में होगा हमारे पास मैसेज, और उसके बाद हम करेंगे स्टैम्प, जो टाइम स्टैम्प है वो हम करेंगे गेट टाइम,
और जो गेट टाइम है हमारे पास, वो हम एक मेथड इसमें क्रिएट करते हैं, उसको देते हैं कॉन्स्ट गेट टाइम। सॉरी, गेट टाइम, और इसको हम ऐड करते हैं यहाँ पर रिटर्न मैथ डॉट राउंड, और हम करते हैं डेट और नाउ डिवाइडेड बाय 1000। और उसके बाद हम इसको स्टोर करते हैं, और स्टोर करने के बाद जो हमारे पास ये मैसेज है, हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं वॉर अंडरस्कोर मैसेज इक्वल्स, और यहाँ पर हम मैसेज स्टोर करेंगे, और जो हमारे पास लिस्ट है उसमें हम ऐड करेंगे अंडरस्कोर डॉट पुश अंडरस्कोर मैसेज, और उसके बाद नल। परफेक्ट। अब हम आते हैं और रीलोड करते हैं, और यहाँ पर हम आकर करते हैं हेलो वर्ल्ड, और अब हम चेक करते हैं डाटा, और इसमें जो हमारे पास चैट है वो अब यहाँ पर सेव हो रही है। परफेक्ट। आईडी स्टैम्प टेक्स्ट। अब ये जो मैसेज है यहाँ तक तो हम स्टोर कर रहे हैं, अगर हम करें इज इट वर्किंग, तो हमारे पास जो दूसरा मैसेज है वो भी यहाँ पर सेव हो चुका है। यहाँ तक हमने, हमारे पास जो चैट है वो तो हम सेव कर रहे हैं, लेकिन एक जो कॉमन चीज़ हम इसमें मिस कर रहे हैं वो है हमारे पास यूआईडी, और वो है हमारे पास सेल्फ डॉट यूआईडी, और यूजर लेट्स से कॉल इट यू नेम सेल्फ डॉट यूजर नेम। इस तरह से हमें पता चलेगा कि कौन सा यूज़र है जो इस मैसेज को सेव कर रहा है। तो हम एक बार फिर डिलीट सॉरी डॉक्यूमेंट डिलीट कर देते हैं, इंस्टेड ऑफ डिलीटिंग चैट कलेक्शन क्लिक डिलीट, तो हमारे पास ये डिलीट हो चुका है। एक बार फिर हम रीलोड करते हैं, और रीलोड करने के बाद हम ऐड करते हैं हेलो। तो अब हमारे पास जो मैसेज सेव होगा उसमें मैसेज का आईडी है, उसमें स्टैम्प है, उसमें टेक्स्ट है, यूज़र आईडी और यूज़र नेम है। परफेक्ट। तो अब हम आते हैं मैसेज में, और अब हम चाहते हैं कि अगर हम एक मैसेज सेव करते हैं हाउ आर यू, तो अब हमारे पास डेटाबेस में तो ये सेव हो रहा है क्लाउड फायर स्टोर में, लेकिन अगर हम इसको रीलोड करते हैं तो ये हाइड हो जाएगा। उसकी रीज़न ये है कि हम जो चैट मैसेजेस हैं वो अभी लोड नहीं कर रहे, तो मैं अभी के लिए आता हूँ जी इसमें, और यहाँ पर आने के बाद जो हमारे पास कंपोनेंट डिड माउंट है उसमें हम करेंगे दिस डॉट लोड चैट, या चलें लोड चैट कहते हैं, और उसके बाद कहते हैं जी लोड चैट, और जो लोड चैट है उसको ऐड करने के बाद हम यहाँ पर करेंगे फायर बेस डॉट फायर स्टोर और कलेक्शन, और कलेक्शन के बाद हम ऐड करेंगे इसमें चैट, और चैट को हम एक्चुअली जो ऑर्डर है वो हम ऐड करेंगे डिसेंडिंग, क्योंकि हमारे पास जो स्टैम्प है हम इसका डिसेंडिंग असेंडिंग की सहूलत है हमारे पास, हम कहते हैं जी ऑर्डर बाय, और उसमें हम ऐड करते हैं स्टैम्प, और हम करते हैं डिसेंडिंग, और हम कहते हैं डॉट गेट, और उसके बाद हम करेंगे देन डॉक्स। लेकिन यहाँ पर हमें जैसे ही इनिशियली हम ऑर्डर बाय का जो क्लाज है हम यूज़ करते हैं क्लाउड फायर स्टोर में, तो ये हमें एक एरर जनरेट करके देगा कॉन्सोल में कि आप इसको डायरेक्टली इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन अभी के लिए हम आते हैं यहाँ पर, और हम कहते हैं जी इफ़ नॉट डॉट्स डॉट एम्पिरी, तो हम कहेंगे डॉट्स डॉट फॉर ईच, और उसमें करेंगे डॉक, और हम एक
लिस्ट यहाँ पर बनाते हैं और उसमें हम करेंगे लिस्ट डॉट पुश और वो होगा डॉक डॉट डेटा, और उसके बाद हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट सेट स्टेट और वो होगा हमारे पास लिस्ट इस लोकल लिस्ट के साथ, और सेल्फ को हम यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। इसको करते हैं रिफ्रेश और हमारे पास जो चैट है वो यहाँ पर आ गई है जी, परफेक्ट। लेकिन हमारे पास जो मैसेज है वो डिसेंडिंग ऑर्डर में आ रहा है, हम इसको कर लेते हैं असेंडिंग। हेलो हाउ आर यू, परफेक्ट। उसके बाद हम एक और मैसेज ऐड करते हैं इसमें, नाउ इट इज कनेक्टेड विद डेटाबेस, परफेक्ट। अब हमारे पास तीन मैसेज आ चुके हैं, लेकिन अगर हम रीलोड करते हैं तो हमारे पास ये परफेक्टली ऑर्डर में वापस लोड हो जाएंगे। अब एक चीज़ यहाँ पर मिसिंग है, वो हम ऐड करते हैं कि अगर कोई यूज़र इसमें, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई और यूज़र इसमें ऐड करता है अपने आप को, यानी फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसको कॉपी करता हूँ और ऐड करते हैं इसको, और इसमें हम एक और नेम ऐड करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल वॉच मी कोड स्टार्ट चैट। तो अब हमारे पास जो चैट है वो एज ए वॉच मी कोड हम यहाँ पर स्टोर कर रहे हैं। तो अब हमारे पास दो यूज़र्स हैं, लेकिन अगर मैं इसमें ऐड करता हूँ हे कैमरान, तो अब हमारे पास एक मैसेज है लेकिन यहाँ पर ये शो नहीं हुआ। लेकिन अगर हम चैट में जाते हैं तो हम इस मैसेज को देख सकते हैं, हे कैमरान। तो हमें यहाँ पर बेसिकली समहाउ ऐड करना है इस मैसेज के ऊपर यूज़र नेम। तो हम आ जाते हैं जी अपने बबल में, और बबल में अब हम बजाय इसके के जस्ट मैसेज पास करें तो हम इसमें आइटम पास करते हैं जी पूरे का पूरा। तो अब आ जाते हैं और हमें हमारे पास एक्चुअली आईडी, यूआईडी, यूनेम, टेक्स्ट और स्टैम्प है। तो हम इसमें करेंगे आईडी, यूआईडी, यूनेम, यूनेम है आई गेस, ओह या, मैसेज, टेक्स्ट और स्टैम्प, सर्वर प्रॉप्स डॉट आइटम। हम आइटम में से आईडी, यूआईडी और ये सारा कुछ एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे टेक्स्ट और इस टेक्स्ट के ऊपर हम ऐड करेंगे यूनेम, और इस यूनेम में हम ऐड करेंगे यूनेम। तो अब अगर इसको हम रीलोड करें तो हमारे पास ना सिर्फ ये कि टेक्स्ट मैसेज होगा बल्कि उसके ऊपर जो यूज़र का नाम है वो भी आ रहा होगा। तो उसके बाद हम स्टाइल्स में आकर और इसमें ऐड करते हैं यूनेम, यूनेम है या, उसके बाद इसको करते हैं रीलोड, और रीलोड करने के बाद हमारे पास जो यूज़र नेम है उसको हम ऐड करते हैं फॉन्ट वेट बोल्ड, परफेक्ट, ताकि हमें आइडिया हो कि जो यूज़र नेम है वो सेपरेट चीज़ है। और इसमें हम सेव कर लेते हैं जी। अब आ जाते हैं जी बबल कंटेंट को और इसको थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। इसमें थोड़ा सा कलर लाइट करते हैं जी, ई एफ ई एफ ई एफ, और जो अगर हम जाते हैं या हियर वी गो कंटेंट, और बिफोर में भी हमारा जो बैकग्राउंड कलर है वो भी हम चेंज कर देते हैं। रीलोड। अब यहाँ पर एक चीज़ और नोटिस करने वाली है कि हमारे पास जो पैडिंग है कंटेंट की ये थोड़ा सा मैसअप हो रही है। तो हम इसकी पैडिंग एक तो बढ़ा देते हैं, और या 25 इज़ गुड।
सॉरी 25 और जो हमारे पास वाइट यानी कि आफ्टर का सर्कल है तो इसको हम करते हैं लेफ्ट से बॉटम से करते हैं थोड़ा सा ऊपर और लेफ्ट से करते हैं और बॉटम से थोड़ा सा ऊपर लेफ्ट से थोड़ा सा लेफ्ट या लेफ्ट और बॉटम को यहाँ पर लेफ्ट है नेगेटिव 17 और 5 लेफ्ट है नेगेटिव 17 और यहाँ है हमारे पास 5 और जो बिफोर है वो है नेगेटिव 10 और 1 परफेक्ट ओके ग्रेट। अब हमें यहाँ पर एक चीज़ और ऐड करनी है कि कौन सा मैसेज मैं ऐड कर रहा हूँ और कौन सा मैसेज और लोग ऐड कर रहे हैं, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास आ रहा है बिल्कुल सेम कलर्स और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं ऐड करूँ जो हमारे पास चैट बबल है और मैं अपना इधर ऐड करता हूँ जी यूआईडी और यूआईडी होगा सेल्फ डॉट यूआईडी और जो हमारे पास चैट बबल है बबल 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 ये क्लास है बबल या तो यहाँ पर मुझे ऐड करना होगा प्लस सेल्फ डॉट प्रॉप्स डॉट यू आई डी इक्वल्स यू आई डी तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे बबल मी अदरवाइज हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। इसको करते हैं सेव और जो हमारे पास थोड़ी सी चीज़ चेंज होने वाली है वो है बबल कंटेंट और ये होगा एक्चुअली डॉट बबल मी में और दूसरा जो चेंज होने वाला है वो है हमारे पास ये ऑप्शन और इसमें भी होगा बेसिकली बबल मी और इसमें भी होगा बबल मी और हम जस्ट जो बबल मी है उसको भी यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। उसके बाद करते हैं रीलोड और अब जो इसमें हमारे पास मैसेजेस हैं फॉर एग्जांपल ये वाला मेरा है तो अब हमारे पास बबल मी यहाँ पर ऐड है लेकिन लास्ट वाला क्योंकि वॉच मी कोड दूसरे यूज़र से है तो उसमें ऐड नहीं है तो मैं बबल मी में करता हूँ टेक्स्ट अलाइन राइट और मे बी बबल कॉन्टेंट हम इसको कहते हैं जी जस्टिफाई कंटेंट फ्लेक्स एन और मे बी स्टार्ट या हम कहते हैं लाइन आइटम्स फ्लेक्स एंड और इसको कहते हैं जी अलाइन सेल्फ फ्लेक्स एंड पोजिशन रिलेटिव है जी हमारे पास या और बबल मी टेक्स्ट लाइन राइट और जो हमारे पास बबल कंटेंट है अभी के लिए हम इन सारी चीज़ों को रिमूव कर देते हैं फ्लेक्स एंड वगैरह को और इसकी जगह जो हमारे पास कंटेंट है उसको हम सिंपली बैकग्राउंड कलर जो है वो हम रेड दे देते हैं लेकिन एक्चुअली रेड की जगह जो हमारे पास सेंड का जो कलर है ये वाला तो हम इसको कॉपी करते हैं ताकि हमारी जो कलर स्कीम है वो बिल्कुल बनी रहे उसमें और हम करते हैं कलर वाइट और इसको करते हैं कॉपी और कॉपी करने के बाद जो कंटेंट है इसमें सेव कर लेते हैं यहाँ पर। अब आते हैं बिफोर में और जो बिफोर का बैकग्राउंड कलर है वो हम जस्ट चेंज कर देते हैं तो बाकी हमारे पास बिल्कुल परफेक्ट है तो इसमें जो बिफोर है ये सेव कर लेते हैं जी। इस तरह से जो मैसेज हमारा होगा वो उसका कलर चेंज होगा जो और यूज़र्स ने भेजे होंगे वो बिल्कुल प्रोमिनेंट होंगे।
और इसके बाद जो बबल मी है उसमें करेंगे टेक्स्ट लाइन राइट, और जो बबल कंटेंट है इसको जो हमारे पास डिस्प्ले टेबल है इसकी जगह हमने कर दिया है इसको इन लाइन ब्लॉक। और अब हम बबल मी में टेक्स्ट लाइन राइट कर रहे हैं जी, बबल मी टेक्स्ट लाइन राइट, लेकिन जो हमारे पास बबल कंटेंट है इसमें हम करेंगे टेक्स्ट लाइन लेफ्ट, ताकि हमारे पास जो मैसेज है वो बिल्कुल परफेक्टली अलाइन रहे। मैं कहता हूँ टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट, परफेक्ट। अब यहाँ पर थोड़ा और चेंज जो होने वाली चीज़ है वो है हमारे पास ये एरो, तो इस एरो को हम ऐड करते हैं लेफ्ट की जगह राइट, और आफ्टर में भी हम लेफ्ट की जगह राइट, और बिफोर इसमें है हमारे पास बिफोर राइट बबल कंटेंट बिफोर, और जो आफ्टर है जी उसको हम कहते हैं, अगर हम इसका कलर अभी के लिए चेंज करें और चेक करें कि एक्चुअली ये कहाँ पर मौजूद है, या एक्चुअली ये काम इस वजह से नहीं कर रहा हमारा राइट, क्योंकि ये जो लेफ्ट है ये यहाँ से ओवरराइड हो रहा है, तो हम इसको करते हैं लेफ्ट ऑटो और राइट नेगेटिव 10, तो इसमें हम करेंगे लेफ्ट को एक्चुअली ऑटो और राइट को नेगेटिव 10 पिक्सल्स, और जो यहाँ पर लेफ्ट है इसको हम कर देंगे राइट और लेफ्ट को कर देंगे ऑटो। सबसे पहले हम इसको सेव करते हैं और करते हैं ये रीलोड, तो अब हमारे पास डबल डायरेक्शनल एरोज़ हैं जी। यहाँ पर एक चीज़ और मैं सोच रहा हूँ कि अगर हम इसको रीलोड कर दें, और रीलोड करने के बाद जो हमारे पास बबल है सॉरी आफ्टर में, तो अगर हम इसकी हाइट थोड़ी सी बढ़ा दें, नहीं, और इसको बॉटम से और राइट से हम इसको और हाइट कम कर दें, बॉटम और इसी तरह से जो बिफोर है उसकी भी जो हाइट है उसको हम कम कर देते हैं, और 15, और बॉटम से हम इसको बढ़ा देते हैं, और राइट से नहीं, परफेक्ट। तो इसको करते हैं जी कॉपी, बबल मी बिफोर, और इसको कर देते हैं जी पेस्ट, और जो आफ्टर है इसको कर देते हैं हाइट 27 और बॉटम से और विड्थ, और जो हमारे पास एक्चुअली बिफोर है इसको करते हैं राइट से बॉटम से, या हियर वी गो, लेट्स कॉपी वन मोर टाइम, इसको करते हैं यहाँ से कॉपी, और उसके बाद आफ्टर को यहाँ से कॉपी करते हैं और इसको रिप्लेस कर देते हैं जी इधर, परफेक्ट। तो अब ये होगा कि जब भी आप खुद से मैसेज कुछ टाइप करेंगे है देयर, तो ये बेसिकली यहाँ पर प्रिपेयर होगा, और जो दूसरे का मैसेज होगा वो दूसरी साइड पर प्रिपेयर होगा। अगर मैं दूसरी विंडो में रीलोड करता हूँ तो जो मैसेजेस हैं, अब मेरा खुद का मैसेज इस यूज़र का वॉच मी कोड का यहाँ पर आ रहा है और दूसरे यूज़र का मैसेज यहाँ पर आ रहा है। यहाँ तक तो हमारे पास ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है, लेकिन अब एक चीज़ इसमें से मिसिंग है वो है रियल टाइम अपडेट्स, यानी अगर हम इसको साइड बाय साइड रखें तो जो हमारे पास रियल टाइम अपडेट्स हैं लाइक
ये दो यूज़र्स हमारे पास साइड बाय साइड हैं। मैं चाहता हूँ कि जब मैं यहाँ पर कोई मैसेज टाइप करके भेजूँ तो वो यहाँ पर भी अपेयर हो, या मैं यहाँ से कोई रिप्लाई करूँ तो वो यहाँ पर भी अपेयर हो। तो इसके लिए हमें बेसिकली जो सेटअप करना है वो है हमारे पास फायरबेस इवेंट्स। उसके लिए हम जाएंगे फायर चैट में, और यहाँ पर हम ऐड करते हैं सेट फायर इवेंट्स, और इसमें हम ऐड करेंगे वॉर सेल्फ इक्वल्स दिस। और बेसिकली हम इसको ऐड करेंगे जब हमारे पास जो देन फंक्शन कॉल होगा। तो यहाँ हम करते हैं सेल्फ डॉट सेट फायर इवेंट्स, या फिर लिस्ट ऐड करने के बाद हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट फायर इवेंट्स। और उसके बाद हम यहाँ पर एक बैकअप वेरिएबल डाल देते हैं, दिस डॉट फायर इवेंट्स इवेंट एडेड इक्वल्स फॉल्स। और यहाँ पर हम कहते हैं जी सेल्फ डॉट फायर इवेंट्स एडेड इफ सेल्फ डॉट फायर एडेड रिटर्न। और यहाँ पर हम ऐड करेंगे सेल्फ डॉट फायर इवेंट्स एडेड इक्वल ट्रू। और उसके बाद हमें चाहिए है सेल्फ सॉरी फायर बेस डॉट फायर स्टोर डॉट कलेक्शन चैट, और उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है ऑन स्नैपशॉट। और ऑन स्नैपशॉट बेसिकली जो फायर स्टोर का रियल टाइम अपडेट्स का मेथड है, जैसे कि हम यूज़ करते हैं चाइल्ड एडेड रियल टाइम डेटाबेस में, लेकिन फायर स्टोर में ऑन स्नैपशॉट है। और ऑन स्नैपशॉट बेसिकली एक क्यूरी रिटर्न करता है, और उस क्यूरी से हम चेक करते हैं कि हमारे पास जो क्यूरी है वो उसका जो भी डॉक्यूमेंट है जब भी वो चेंज होगा, तो उसके बाद उसकी हर डॉक्यूमेंट को हम हर दफ़ा यहाँ पर चेक करेंगे चेंज। और यहाँ पर हमारे पास जो चेंज है वो उसमें हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन होगी, फॉर एग्जांपल कौन सी डॉक्यूमेंट ऐड हुई है, हम कहते हैं चेंज डॉट डॉक डॉट डेरा, और हम स्विच करते हैं डॉक सॉरी चेंज डॉट टाइप, कि हमारे पास जो चेंज हुई है टाइप वो क्या है। तो लेट्स से हम कहते हैं एडिट, क्योंकि ये हमारे पास यहाँ पर हमें बताएगा जो चेंज डॉट टाइप है कि कब कोई चीज़ ऐड हुई है, अपडेट हुई है, डिलीट हुई है। तो मैं अब एडिट में ऐड करूँगा, और सबसे पहले मैं चेक करूँगा वॉर इंडेक्स इक्वल्स सेल्फ डॉट स्टेट डॉट लिस्ट डॉट फाइंड इंडेक्स, और मैं इंडेक्स यहाँ पर फाइंड करूँगा एक्स डॉट आई डी इक्वल्स डॉग डॉट आई डी, और मैं करूँगा इफ इंडेक्स इक्वल्स -1, और उसके बाद इसको ऐड कर देते हैं जी वॉर इंश्योरेंस फॉर इक्वल्स सेल्फ डॉट स्टेट डॉट लिस्ट और अंडरस्कोर डॉट पुश, और हम उसको ऐड करते हैं डॉक और सेल्फ डॉट सेट स्टेट लिस्ट अंडरस्कोर अंडरस्कोर। तो अब अगर मैं इसको रीलोड करता हूँ और दूसरे को भी हम रीलोड कर लेते हैं जी, तो उससे ये होगा कि अब अगर मैं यहाँ पर मैसेज टाइप करता हूँ हाय, तो बेसिकली हमारे पास जो दूसरी साइड पर मैसेज है वो ऑटोमेटिकली अपेयर हो रहा है। परफेक्ट। लेट्स से मैं यहाँ से रिप्लाई करता हूँ हे कैमरन, तो हमारे पास यहाँ पर मैसेज आ गया है जी। अब मैं दोबारा से कहता हूँ हे वॉच मी कोड, आर यू वॉचिंग माई कोड, और मैं करता हूँ सेंड, तो हमारे पास ऑटोमेटिकली ये यहाँ पर भी अपेयर हो गया है।
लेकिन जो एक चीज़ यहाँ पर मिसिंग है वो है कि जब भी चैट मैसेज आता है तो इसको ऑटोमेटिकली स्क्रॉल डाउन होना चाहिए। तो उसके लिए हमारे पास कुछ मैसेजेस हैं यहाँ पर, और सॉरी मैं मैसेज कर रहा था। एक्चुअली मैं चाह रहा हूँ कि इतनी देर में हम लोग कुछ अपडेट्स देखें कि हमारे पास जो वीडियोस हैं, जो कि जिस वीडियो में मैं अभी लाइव हूँ, तो उसमें हमारे पास क्या स्टेटस है। नोटिफिकेशंस हैं हमारे पास कुछ, और कुछ हमारे पास चले आते हैं जी वापस अपनी फायर चैट में और अपने कोड में आकर। तो यहाँ पर हम ऐड करते हैं जी सेल्फ डॉट सॉरी स्क्रॉल टू बॉटम, और इसमें हमारे पास जो चैट है हम इसको एक रेफ देते हैं जी, रेफ इक्वल्स उसमें हम कहते हैं सेल्फ डॉट चैट बॉक्स इक्वल्स रेफ। तो अब हम इसमें जो स्क्रॉल टू बॉटम है उसको हम करेंगे जी दिस डॉट चैट बॉक्स एंड दिस डॉट चैट बॉक्स डॉट स्क्रॉल टॉप इक्वल्स दिस डॉट चैट बॉक्स डॉट स्क्रॉल हाइट। तो अब सेट स्टेट करने के बाद हम कॉल करेंगे सेल्फ डॉट स्क्रॉल टू बॉटम, और लोड चैट में भी जब हम लिस्ट ऐड कर रहे हैं तो हम ऑटोमेटिकली स्क्रॉल टू बॉटम करना चाहेंगे, ताकि अगर जो भी मैसेजेस हमारे पास आ गए हैं उसमें हम ऑटोमेटिकली उसको स्क्रॉल टू बॉटम करें। आई गेस कोई एरर आ रहा है यहाँ पे, स्क्रॉल दिस वन 11 7 ओके। हम करते हैं जी यहाँ पर इफ नॉट दिस डॉट चैट बॉक्स रिटर्न, दोबारा से रीलोड करते हैं इसको, करते हैं क्लोज। तो अब हमारे पास जो चैट बॉक्स है वो ऑटोमेटिकली स्क्रॉल कर रहा है बॉटम में, क्योंकि अब अगर मैं यहाँ से कोई मैसेज टाइप करता हूँ यस आई कैन सी इट, तो मेरे पास ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर नीचे ऐड हो जाएगा। और आप देख रहे हैं कि एक छोटा सा बग यहाँ पर आ रहा है कि जब हम खुद से मैसेज टाइप करके भेज रहे हैं लाइक टेस्ट मैसेज, तो हमारा खुद का जो स्क्रॉल बार है वो ऑटोमेटिकली एंटर यानी स्क्रॉल टू बॉटम नहीं कर रहा। तो इसका एक वर्क अराउंड ये है कि जब हम सेंड चैट कर रहे हैं सेल्फ डॉट सेट स्टेट, ओ सॉरी आई गेस वी हैव टू कॉल राइट देयर, तो यहाँ पर कहते हैं सेल्फ डॉट स्क्रोल टू बॉटम, उसके बाद रीलोड वन मोर टाइम, और इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करते हैं टेस्टिंग परफेक्ट। इस तरह से हमारे पास जो चैट है वो बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है। और अगर आप अभी तक मेरे साथ मौजूद हैं तो मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। अगर आप जो wmc.azucdn.xyz/firechat पर आएँ और आप मुझे ज्वाइन करें, मैं आपका कुछ देर वेट करूंगा, उसके बाद हम इस स्ट्रीम को यहाँ पर एंड कर देंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक वॉच मी कोड का फेसबुक पेज ज्वाइन नहीं किया तो आप प्लीज़ सॉरी लाइक नहीं किया तो इसको लाइक कीजिए, और अगर आपने अभी तक वॉच मी कोड का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। और आज के ट्यूटोरियल में इतना ही है, और नेक्स्ट ट्यूटोरियल में इंशाल्लाह मुलाकात होगी।
और तब तक अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।